का गली हुआ ख़त्म। जो मैंने कल बोला था एक कार का एक्सपेरिमेंट करेंगे, तो हमारा पास हो गया और बिना लेट किए हम स्टार्ट करेंगे। तो हमारा ओपन हो रहा है, फाइनल लुक आ गया जो कि है ब्लैक कलर। बहुत ही अच्छा दिख रहा है ब्लैक। और आप लोग वीडियो पे बने रहो, मैं आपको दिखाता हूँ। हमारे को आइटम मिला है, कार है और ये बिल है जो हमने आपको लास्ट में बोला था, वेट भी आता है और इसमें कौन भी है और ये जो कुछ मेन्यू है जो जरूरत नहीं है इसकी, और ये हमारा केबल है। तो इसको हम सबसे पहले चार्ज करेंगे, फिर आपको बैटरी डाल के दिखाते हैं। और फाइनली हमारा फुल चार्ज हो गया और इसको देखेंगे, चेक करें। और बैटरी डाल के हो गया, हम देखेंगे इसको स्टार्ट करेंगे। रुको,